एंड डियर्स बेबीज नेम। और माँ मुझसे पूछना नहीं, माँ मुझसे जल्दी से पूछो। ओके बच्चा, योर फर्स्ट क्वेश्चन इज That question is dog young one is, puppy, cat young one is, kitten, cow young one is, calf, very good, buffalo young one is, buffalo one is foal, calf, हाँ, and horse young one is, foal, very good, duck young one is, duckling, sheep young one is, sheep one is lamb, lion young one is, cub, tiger young one is, cub, frog young one is, tadpole, kangaroo young one is, kangaroo one is giant, frog young one is, tadpole, butterfly young one is, caterpillar, yes, and spider young one is, spiderling, owl young one is, owl one is owlet, हाँ, and और क्या भूली मैं, deer young one is, deer one is goat, हाँ, bear young one is, deer one is cub, very good, और क्या भूले हम, fish young one is, fish one is fry, हमने कैसे याद किया था fish young one is, fry, फिश को हम कैसे खाते हैं, fry, हाँ, तो जो और बच्चा क्या था फ्राई, फ्राई यही था, फिश का था फ्राई, और किसका था फ्राई, शीप का बता दिया क्या, लैम्ब, वेरी गुड, था फ्राई तो एक ही का था, स्पाइडर, वो तो आपने बता दिया, कैट, कैट का बता दिया, जिराफ, जिराफ यंग वन इज, जिराफ का बेबी भी काफ होता है, ओके, यस, तो चलिए आज के व्लॉग में इतना ही, तो चलिए आज के व्लॉग पे इतने, और मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट व्लॉग पे, तब तक के लिए लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। अगर आपको मेरे चैनल पसंद आ रहे तो फिर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। नौटंकी आदर्श रावत।